गरम करके फ्लैश पाउडर लगाएंगे। तब तक के लिए हम लोग फिर से ई वाला जो कॉपर की पाइप हम लोग डाला है इसको निकाल लेते हैं, और निकालने के बाद में फिर से हम लोग इस पे केवल सुहागा लगाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से सुहागा को गर्म करने लगे हैं, और यहाँ पे भी सुहागा लगाएंगे। अगर दोस्तों आप लोहे पे सुहागा नहीं लगाते हैं या फ्लैश पाउडर नहीं लगाते हैं तो समझ लीजिए कि कितना हूँ बड़ा टेक्नीशियन है, आपसे कभी बिल्डिंग होगा ही नहीं।